लुका ने बर्ड को शूज़ पहनाए हैं, वो भी उल्टे शूज़। बर्ड जा रहा है स्कूल, वो स्कूल जाने के लिए उसे तैयार कर रहा है। भाई किधर जा रहा है बर्ड? स्कूल? But school on morning. तो तैयार वो भी हो रहा है। Papa, school on morning. Where school on morning? Papa, school on morning.